नमस्कार दोस्तों, मैं अमित कुमार। आज बात करूंगा सीआरपीएफ की, जो कि सीआरपीएफ में हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की जो वैकेंसी आई थी उसका रिजल्ट आ चुका है और अब आपकी टाइपिंग होने वाली है। तो टाइपिंग की तैयारी कैसे करें और कैसे क्वालिफाई करें कि हमारी सीआरपीएफ की टाइपिंग निकल जाए। तो देखिए, इसका टाइपिंग टेस्ट जो है, जो नोटिस वायरल हो रहा है, वो दिसंबर के फर्स्ट वीक से आपके टाइपिंग टेस्ट चालू हो जाएंगे। जो भी नए बंदे हैं वो, अगर आपकी टाइपिंग 5 दिसंबर से स्टार्ट हो जाती है तो आप टाइपिंग क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे, क्योंकि सीआरपीएफ की टाइपिंग सबसे हार्ड है। ना तो इसमें बैक स्पेस है, जो आपने जैसे यहाँ पर सेंटर लिख रहा है, तो अगर आपने सी के बाद जो ई है, ई की जगह आपने एन लिख दिया तो आप एन को बैक कर कर ई को नहीं लिख सकते। जो लिख गया वो लिख गया, समझ गए ना। जिस बंदे की सॉफ्टवेयर पर 35 वर्ड पर मिनट आ रही है और पेज पर उससे कम ही आती है, 35 से 30 28 के लगभग, आप पेज पे से आप टाइप कर पाओगे अगर आपकी सॉफ्टवेयर पर 35 वर्ड पर मिनट आ रही है, और वो भी एक्यूरेसी आपकी 95% होनी चाहिए। तो देखिए, टाइपिंग की जो तैयारी है वो पहले से करनी पड़ती है। अगर आपकी 35 वर्ड पर मिनट आ रही है तो स्पीड बढ़ सकती है। अभी 15-20 दिन में बहुत हैं, 15-20 दिन। अगर आप डेली 1 घंटा मॉर्निंग में, इवनिंग में, और आप शाम को 1-1 घंटा टाइपिंग करोगे, टोटल 3 घंटे टाइपिंग करोगे, तो आपकी स्पीड इंक्रीज हो जाएगी। पर आपको सॉफ्टवेयर के साथ साथ पेज पर से भी तैयारी करनी होगी। अगर आप मॉर्निंग में सॉफ्टवेयर पर कर रहे हो तो इवनिंग में और आप दोपहर आप पेज पे से तैयारी कर सकते हो। तो देखिए, स्पीड बढ़ाने के लिए आपको ये जो 1 घंटे की तैयारी से कुछ नहीं, आप 3 घंटे टाइपिंग करोगे जब आपकी स्पीड बढ़ेगी। और टाइपिंग की स्पीड जब भी बढ़ेगी जब आपको ज्ञान हो जाए कि आपको, देखिए, वहाँ पर टाइपिंग देने जाओगे तो 1-2 मिनट तो हाथों में कंपन होता है। टाइपिंग करोगे तो उसमें भी आपकी 35 वर्ड पर मिनट आप यहाँ पर लिखा रहे हो, तो वहाँ पर आपकी 5-6 वर्ड 10 वर्ड पर मिनट कम हो जाएगी, और रिदम बनाओगे जब जाके आपकी 35 वर्ड पर मिनट हो पाएगी 1-2 मिनट के बाद। तो टाइपिंग के लिए आपको सबसे पहले 3 घंटे आपको प्रैक्टिस करनी है। अगर आपने सीआरपीएफ की क्वालिफाई टाइपिंग कर दी तो आप हर एग्ज़ाम की टाइपिंग क्वालिफाई कर दोगे, क्योंकि सबसे हार्ड टाइपिंग है सीआरपीएफ की। जिस 65,000 क्वालिफाई हुए हैं बच्चे, इसमें से लगभग मेरे हिसाब से 5,000 बच्चे और 5,000 से भी कम क्वालिफाई टाइपिंग कर पाएंगे। 100 में एक या एक बंदा ही क्वालिफाई कर पाता है इसकी टाइपिंग। तो आपको टाइपिंग पर विशेष ध्यान देना है, और एक्यूरेसी के साथ। जो पिछली बार जो भर्ती आई थी उसमें मैं टाइपिंग में निकल गया था, मैंने टाइप तो कर दिया था पर एक्यूरेसी मेरी वहाँ 89 आई थी, और मांग रहे हैं आपकी 95। तो आपको एक्यूरेसी भी, अगर आप एक्यूरेसी पर ध्यान दोगे तो आपकी टाइपिंग स्पीड कम हो जाएगी। इसलिए यहाँ पर आपकी 40 प्लस 50 प्लस आ रही है, तो वहाँ पर आपकी, अगर यहाँ पर 50 आ रही है तो आपकी वहाँ पर 35 37 38 के आसपास टाइपिंग आएगी। अगर यहीं पर आपकी 35 आ रही है तो वहाँ पर आएगी आपकी 27 28। तो इसलिए टाइपिंग पर विशेष ध्यान दो, क्योंकि कट ऑफ पर ध्यान मत दो कि
मेरे 50 हैं कि मेरे 65 हैं, सब बंदे लेकर जाते हैं और टाइपिंग अचानक होगी इसकी। एडमिट कार्ड आएंगे, तुरंत रिजल्ट आया, तुरंत एडमिट कार्ड, टाइपिंग, फेल बंदे हो जाएंगे ज़्यादातर। इसलिए आपको टाइपिंग पर विशेष ध्यान देना है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।